नमस्कार सभी को। तो आज हम एलडीसी 2024 की कट ऑफ का अनुमान लगाने वाले हैं। तो आरएसबी एलडीसी 2024 के लिए कट ऑफ क्या रह सकती है, इसके लिए हम अनुमान लगाने वाले हैं। तो अब सबसे पहले देखते हैं कि टाइपिंग के कितने नंबर जोड़ें। 3 गुना की जो कट ऑफ है उसमें कितने नंबर ऐड कर दें। आपकी जो भी कैटेगरी है उसमें 3 गुना की जो कट ऑफ है उसमें कितने नंबर ऐड कर दें ताकि फाइनल कट ऑफ बने। उसके लिए हम क्या अंदाज़ा लगाएं। अभी ये देखते हैं, ये 75 है, तो 3 गुना की जो कट ऑफ है उसमें 75 नंबर ऐड नहीं कर सकते। ये तो सभी को समझ में आ रही है, आ ही रहा है। अब बात कर लेते हैं और इस 100 की। 100 तो इस बार किसी हालत में ऐड नहीं होंगे, कट ऑफ में 100 नंबर ऐड नहीं होंगे क्योंकि इस बार टाइम कम था और एक्सेल भी जुड़ा था। अब बात कर लेते हैं इनकी 80 की। 80 ये भी नहीं जुड़ेंगे आपके, यहाँ पे कोई संभावना नहीं है, सीधा काट दो 80 को। 80 तो किसी हालत में नहीं जुड़ेंगे। अब देखते हैं कट ऑफ में 85। अब लोग कह रहे हैं 85 आ रहे हैं लगभग के, तो 85 जिन लोगों के आ रहे हैं उनके रिटर्न में कट ऑफ से नंबर बहुत ज़्यादा है। यदि किसी के कट ऑफ टाइपिंग में 85 आ रहे हैं और रिटर्न में यदि वो 15 नंबर अपनी कैटेगरी से अधिक रखता है तो उसे कोई ज़्यादा नुकसान वाली बात नहीं है। वो 100 जोड़ सकता है, जो जोड़ने का फाइनल कट ऑफ में 100 नंबर ऐड करने का साहस रखता है। तो ये 85 वाला लॉजिक गलत बैठ रहा है यहाँ पे। और वैसे भी 85 यहाँ पे नहीं जोड़ेंगे। 85 जोड़ते हैं तो सभी लोग संतुष्ट हो रहे हैं। 8,000 के लगभग लोगों ने टाइपिंग दिया है। तो जब हम 85 कट ऑफ जोड़ ऐड करने की बात करते हैं तो 85 लगभग लोगों के आ रहे हैं। किसी के 70 आ रहे हैं, मान लेते हैं किसी के 70 आ रहे हैं, तो वो अपनी कैटेगरी में 3 गुना में उसके कट ऑफ से फालतू अधिक नंबर है, लगभग 10 से 15 नंबर अधिक लिए हुआ है वो। तो वो 85 को संतुलित कर रहे हैं सभी लोग। अब 85 को सभी लोग संतुलित कर रहे हैं तो 85 तो रह नहीं सकती कट ऑफ। 95 की भी बात कर लेते हैं, 95 जुड़ सकती हैं क्या? अब 95 इस बार नहीं जुड़ेंगे क्योंकि अंग्रेजी का जो मटेरियल था वो हार्ड था, उसमें लाइन छूट रही थी। जिसके 60 थी उसके भी लाइन छूट रह रही थी। तो एक बात, एक्सल एक्सल तो था ही, एक्सल अंग्रेजी में था, अंग्रेजी पढ़ने में, और एक्सल का टेक्निकल इश्यू वाला सिस्टम हो गया तो लगभग एक्सल में एक आध % गलत हो गया है, किसी का रह गया है। तो ये 95 वाला तो इलॉजिकल लग रहा है, 95 नहीं जोड़ेंगे कट ऑफ में। तो कट ऑफ तो अनुमान लग रहा है। अब देख लेते हैं तो कट ऑफ 95 से तो कम रहेगी और 85 तो रहेगी नहीं, तो 95 से कम रहेगी, 87 या 87 से अधिक रहेगी, ऐसा करें। तो इन 87 और 95, 87 से अधिक मान लेते हैं और 95 से कम मान लेते हैं। तो इस हिसाब से हम अनुमान लगाने की बात करें, इन दोनों का औसत लेकर देखें तो आपकी जो भी कैटेगरी है उस कैटेगरी में आप 92 नंबर ऐड कर सकते हैं। यदि आप 92, आपकी जो भी कैटेगरी है, और आप उस कट ऑफ में 92 नंबर ऐड करने का साहस रखते हैं या हिम्मत रखते हैं, जैसे किसी ने टाइपिंग में 80 गेन किए हैं तो उसके रिटर्न में 12 नंबर अधिक है या 10 नंबर है, 12 नंबर फालतू है, अधिक है, तो वो 92 संतुलित करने कर सकता है 92 को। तो इस प्रकार से ये टाइपिंग वाला है ना, लगभग लोग अनुमान लगा रहे हैं कि मेरे इतने आएंगे इतने आएंगे। किसी की एक लाइन छूट गई है वो भी कह रहा है कि मेरे तो अंग्रेजी में 5 नंबर नहीं आएंगे। ऐसा नहीं होगा। टाइपिंग आप लोग ऐसे ही कर रहे हैं, टाइपिंग ये अनुमानित है। आपकी जो भी कैटेगरी है, लगभग ओबीसी वाले ध्यान रख लें, ओबीसी वालों के लिए 92 है, और कैटेगरी है ना उनके लिए 92 की जगह 93 भी हो सकता है। क्योंकि जैसे ही जिन लोगों की, ये एससी कैटेगरी का मान लेते हैं, कोई बंदा है एससी कैटेगरी का, कोई है भाई, तो अब तो वो 3 गुना में आया था तो एससी का है, लेकिन टाइपिंग के कारण उसकी टाइपिंग में नंबर कम आ गए
जैसे ही वो जनरल की कैटेगरी से बाहर, जनरल की कट ऑफ से नीचे आएगा तो सीधा वो अपनी कैटेगरी में जाएगा। अब ये 4 नंबरों के गैप पर 38 और 42 के बीच में ओबीसी के जितने भी आरक्षण है उसका 3 गुना है, उनके 3 गुने लोग हैं, 3 टाइम्स है। और 42 142 कट ऑफ है जनरल की, उसमें एससी का भी कोई बंदा है 142 से ऊपर, किसी का भी है 142 से, तो कैटेगरी उसकी किसी कोई भी ना हो वो तो जनरल से है। अब जैसे ही वो टाइपिंग में कम लाएगा तो वो अपनी जनरल की कट ऑफ से नीचे आएगा तो वो अपनी कैटेगरी में जाएगा। इससे ज़्यादा नुकसान ओबीसी को नहीं होगा, क्योंकि ओबीसी और जनरल की कट ऑफ है वो इंटरसेक्ट कर रही है आपस में, क्योंकि जनरल में लगभग ओबीसी के बंदे हैं। तो अन्य कैटेगरी है वो ध्यान रख लें, 92 से अधिक भी जुड़ सकते हैं नंबर। तो आप की अपनी जो भी कैटेगरी है उसमें 92 नंबर ऐड करने का यदि हौसला रखते हैं तो आप निश्चित रूप से फाइनल एलडीसी की जॉब लगने वाले हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है। ये अधिकतम बताई गई है कट ऑफ है, और यही अनुमानित रहेगी इसी के हिसाब से, लगता तो यही है। और आप कमेंट कर देना आपके कितने नंबर आ रहे हैं, आपकी कैटेगरी कौन सी है वो ज़रूर बताना, फिर देखते हैं कमेंट में क्या है, किस तरह से लोगों के नंबर आ रहे हैं। वैसे भी हमने देख ही लिए, तो आप 92 नंबर ऐड कर लेना, और जो भी 92 नंबर ऐड कर रहे हैं कट ऑफ में तो वो फिर एलडीसी के बनने के पूरे हकदार है और पूरे बनेंगे, क्योंकि इस 92 कट ऑफ में बहुत से लोग बाहर हो रहे हैं, और जब बाहर होंगे तभी तो कट ऑफ का अंदाजा लगेगा। अब कहते हैं कि 85 जोड़ देते हैं, तो 85 में तो सभी लोग संतुलित हो रहे हैं, तो 85 तो जोड़ ही नहीं सकते, क्योंकि 8000 को तो लगाएंगे नहीं। धन्यवाद।